गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। आज का टॉपिक है हमारा बर्ड्स नेम। आज हम बर्ड्स नेम पढ़ेंगे भी और उनकी स्पेलिंग्स भी बोल बोल के याद करेंगे। तो आओ सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि हमने कौन कौन से बर्ड्स नेम आज पढ़ने हैं, वो मैं बता देती हूँ। उसके बाद हम लोग उनकी स्पेलिंग्स बोलेंगे। सबसे पहले है पैरेट, स्पैरो, पीकॉक, पिजन, क्रो, hen, eagle, owl, kingfisher, duck, goose, swan, penguin, flamingo, woodpecker, stork, vulture, nightingale। अब हमने इनके नाम तो रीड कर लिए, अब हम करेंगे इनकी स्पेलिंग्स भी याद। तो आओ शुरू करते हैं। Parrot, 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 Sparrow, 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 Peacock, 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 Pigeon, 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 crow, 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 hen, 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 eagle, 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 owl, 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 kingfisher, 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 duck, duck, goose, goose, swan, swan, penguin, penguin, flamingo, flamingo, Wood, woodpecker, woodpecker, stork, stork, vulture,
vulture, vulture. Nightingale, nightingale. Nightangale, nightingale. आओ बच्चों, अब हमने सारी बर्ड्स की स्पेलिंग भी पढ़ ली है और इनके नाम भी पढ़ लिए हैं। पैरेट, स्पैरो, पीकॉक, पिजन, क्रो, hen, ईगल, आउल, किंगफिशर, डक, गूज, स्वैन, पेंगुइन, फ्लैमिंगो, वुडपेकर, स्टॉर्क, वल्चर और नाइटिंगेल। अब इनको पढ़ो, इनकी स्पेलिंग को बार बार बोलो और इसको याद करो।